ଶୁଣ, ଏବେ ଆମେ ଏଇ ସ୍ପିନ୍ ରିଲେଟେଡ଼୍ ଗୋଟେ ବହୁତ ମଜାଦାର ପାଠ ପଢ଼ିବା, ଯେଉଁଥିରେ କି ତମେ ଚାହିଁଲେ, ଯଦି ଠିକ୍ରେ ଶୁଣିଥିବ ତାହେଲେ ପାଠଟା ଚାହିଁଲେ ବି କେବେ ଆଉ ଭୁଲ ହେବ ନାହିଁ, ଚାହିଁଲେ ବି ଭୁଲ ହେଇପାରିବନି। ତମେ ନିଜେ କଲାପରେ ନିଜେ ଚେକ୍ ବି କରିପାରିବ ଯେ ଠିକ୍ କରିଛ ନା ଭୁଲ କରିଛ, ହେଲା। ତେଣୁକରି ଏବେ ଯେଉଁଟା ପଢ଼ୁଛେ ସେଇଟା ନାଁ ହେଉଛି ସ୍ପିନ୍ ମ୍ୟାଗ୍ନେଟିକ୍ ମୁମେଣ୍ଟ କାଲକୁଲେସନ। କ'ଣ କହିଲି? ସ୍ପିନ୍ ମ୍ୟାଗ୍ନେଟିକ୍ ମୁମେଣ୍ଟ କାଲକୁଲେସନ୍, ହେଲା। ଏଇଟା ପ୍ରାୟ ଦେଖ, ଆମେ ଆଉ ଟିକେ ପୂର୍ବରୁ ପଢ଼ିଛେ ଅର୍ବିଟାଲ ଆଙ୍ଗୁଲାର ମୋମେଣ୍ଟମ, ତା ଅପେକ୍ଷା ଏଇଟା ହେଉଛି ଇମ୍ପୋର୍ଟାଣ୍ଟ। ଏଇଟା ପ୍ରାୟ ଟାଇମ୍ ପରୀକ୍ଷାରେ ପଢ଼େ, ସେକେଣ୍ଡ ଇୟର୍ରେ ବି ଦୁଇ ଦୁଇଟା ଚାପ୍ଟର୍ରେ ତମକୁ ଏଇଟା ଆସିବ କାଲକୁଲେସନ୍ ପାଇଁ, ତ ଟିକେ ଠିକ୍ରେ ଶିଖିଯାଅ, ହେଲା। ଏଥିରେ ଟ୍ରିକ୍ ସହିତ କହୁଛି କେମିତି ଚେକିଂ। ଓକେ, ଦେଖ ଏଇଥିପାଇଁ ତମର ଦରକାର କ'ଣ, ହେଲା। ସବୁଠୁ ଇମ୍ପୋର୍ଟାଣ୍ଟ ଜିନିଷ, ଏଥିରେ ଟୋଟାଲ ସ୍ପିନ୍ ଦରକାର ନାହିଁ। ଦେଖ ଆଉ ଟିକେ ପୂର୍ବରୁ ମୁଁ ତମକୁ କହିଲି ଅର୍ବିଟାଲ ଆଙ୍ଗୁଲାର ମୋମେଣ୍ଟମ କାଢ଼ିବା, ସ୍ପିନ୍ ଆଙ୍ଗୁଲାର ମୋମେଣ୍ଟମ କାଢ଼ିବା ଶିଖେଇଲି, ହେଲା। ତ ଏଇଥିରେ ଯାହା କହୁଛି, ଏଥିରେ ସେଠି ଦରକାର ହେଉଥିଲା ଟୋଟାଲ ସ୍ପିନ୍, ଏଥିରେ ଟୋଟାଲ ସ୍ପିନ୍ ହିଁ ଦରକାର ନାହିଁ। ଏଥିରେ ଦରକାର କ'ଣ ତମକୁ ନା ଏନ୍, ତା ମାନେ କ'ଣ, ନମ୍ବର ଅଫ୍ ଅନ୍ପେୟାର୍ଡ଼ ଇଲେକ୍ଟ୍ରନ୍ସ। କ'ଣ କହିଲି? ନମ୍ବର ଅଫ୍ ଅନ୍ପେୟାର୍ଡ଼ ଇଲେକ୍ଟ୍ରନ୍ସ। ଓକେ, ତ ନମ୍ବର ଅଫ୍ ଅନ୍ପେୟାର୍ଡ଼ ଇଲେକ୍ଟ୍ରନ୍ସକୁ ନେଇକି ଏଇଟା କେମିତି କାଲକୁଲେସନ୍ କରନ୍ତି, ଶୁଣ। ସ୍ପିନ୍ ମ୍ୟାଗ୍ନେଟିକ୍ ମୁମେଣ୍ଟ, ହେଲା, ଆମେ ଏହାକୁ ଜେନେରାଲି ଖାଲି ଏମିତି ଲେଖାଯାଏ, କମେନ୍ ଜେନେରାଲି ମ୍ୟାଗ୍ନେଟିକ୍ ମୁମେଣ୍ଟ କହିଲେ ସ୍ପିନ୍ ଯୋଗୁଁ ଆସିଥିବା ମ୍ୟାଗ୍ନେଟିକ୍ ମୁମେଣ୍ଟକୁ ହିଁ ବୁଝାଯାଏ, ହେଲା। ତ ଏଇଟାକୁ ଆମେ ଲେଖିଲେ ମ୍ୟାଗ୍ନେଟିକ୍ ମୁମେଣ୍ଟ, ୟା ସିମ୍ବଲ୍ ହେଉଛି ମ୍ୟୁ ଏସ୍, ଅର୍ ଖାଲି ମ୍ୟୁ, ଯେହେତୁ ମ୍ୟାଗ୍ନେଟିକ୍ ମୁମେଣ୍ଟ ଲେଖୁଛେ ଖାଲି ମ୍ୟୁ ବି ଲେଖା ହେଇଥିବ, କନଫ୍ୟୁଜ୍ ହେଇଯିବନି ଯେ ଏଇଟା କ'ଣ ଅଲଗା ଅଲଗା ଜିନିଷ ନା ସମାନ ଜିନିଷ, ହେଲା। ଯେତେବେଳେ ଅର୍ବିଟାଲ ମ୍ୟାଗ୍ନେଟିକ୍ ମୁମେଣ୍ଟ ପଚାରିଥିବ ସେଠି ମ୍ୟୁ ଓ ଲେଖା ହେଇଥିବ, ପୁରା ପର୍ଟିକୁଲାରଲି ମେନ୍ସନ୍ ହେଇଥିବ, ଠିକ୍ ଅଛି। ତ ମ୍ୟାଗ୍ନେଟିକ୍ ମୁମେଣ୍ଟ ମ୍ୟୁ ଏସ୍ କ'ଣ ହେଇଯିବ ନା, ବହୁତ ସହଜ ଫର୍ମୁଲା, ଏନ୍ ଇଣ୍ଟୁ ଏନ୍ ପ୍ଲସ୍ ଟୁ, ଠିକ୍ରେ ଦେଖ, ଏନ୍ ଇଣ୍ଟୁ ଏନ୍ ପ୍ଲସ୍ ଟୁର ରୁଟ୍ ଓଭର୍ ବୋର୍ ମ୍ୟାଗ୍ନେଟନ୍, ବିଏମ୍, ବିଏମ୍ଟା ହେଉଛି ତା ୟୁନିଟ୍, ହେଲା। ବିଏମ୍କୁ କହନ୍ତି, ଆଉ ଲେଖିଦେଉଛି ପୁରା, ବିଏମ୍ ଇଜ୍ ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ ବୋର୍ ମ୍ୟାଗ୍ନେଟନ୍। କ'ଣ କହିଲି? ବୋର୍ ମ୍ୟାଗ୍ନେଟନ୍, ବୁଝିହେଲା, ଏଇଟାକୁ କହନ୍ତି ବୋର୍ ମ୍ୟାଗ୍ନେଟନ୍, କ୍ଲିଅର। ଆଚ୍ଛା, ଏଇଟା ହେଉଛି ତା ୟୁନିଟ୍, ୟୁନିଟ୍ ଅଫ୍ ମ୍ୟାଗ୍ନେଟିକ୍ ମୁମେଣ୍ଟ, ଇଏ ଦିଏ ତା ୟୁନିଟ୍, ହବ। ଏହାର ବି ଭାଲ୍ୟୁ ଗୋଟେ ଅଛି, ସେଇଟା ସେକେଣ୍ଡ ଇୟର୍ରେ ପଢ଼ିବା, ଏବେ ଦରକାର ନାହିଁ, ତମେ ଏବେ ପାଇଁ ଖାଲି ଏତିକି ଜାଣିଥାଅ, ଠିକ୍ ଅଛି। ଆଚ୍ଛା, ଯଦି ଏତିକି ହେଲା, ଏଇଟା ହେଲା ତମର ଫର୍ମୁଲା, ତ ତମେ ତ ନମ୍ବର ଅଫ୍ ଅନ୍ପେଡ଼୍ ଇଲେକ୍ଟ୍ରୋନ କାଲକୁଲେସନ୍ ଶିଖିଯାଇଛ, ଏଇଠୁ ଯାଉଛି କାଲକୁଲେସନ୍ ପାର୍ଟକୁ, ହେଲା। ସପୋଜ୍ ଗୋଟେ ଏକ୍ଜାମ୍ପଲ୍ ନେଇଛି, ତମ ଗୋଟେ ଏକ୍ଜାମ୍ପଲ୍ ନେଇଯାଅ, ହେଲା। ବର୍ତ୍ତମାନ ଏଇଟା ଫର୍ମୁଲା ମନେ ରହିଲା, ଦେଖ କେଉଁଠି କେମିତି ଭୁଲ ହେଲେ ଧରା ବି ପଡ଼େ, ସେଇଟା ବି ଶିଖିଯାଅ, ତମେ ନିଜେ ଚୋର ହେଇପାରିବ, ତମେ ନିଜେ ପୋଲିସ ହେଇପାରିବ। ଦେଖ ସପୋଜ୍ ମୁଁ ନେଲି ତମର ଯେକୌଣସି ଏଲିମେଣ୍ଟ ନେଇପାରିବ, କ୍ରୋମିୟମ୍ ନେଲି, କ୍ରୋମିୟମ୍ର 24 1s2 2s2 2p6 3s2 3p6 4s1 3d5। ତ ଆମର ଦରକାର ଯେଉଁତକ ଆଉଟର୍ରେ ଫିଲ୍ଅପ୍ ନ ହୋଇଛନ୍ତି, ବାକି ତକ ତ ପେୟାର୍ ହୋଇଯାଇଛନ୍ତି, ତ ସେଠି ଅନ୍ପେୟାର୍ଡ଼ ଇଲେକ୍ଟ୍ରନ୍ ଆସିବନି, ଏନ୍ ଇଜ୍ ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ କ'ଣ କି, ଅନ୍ପେୟାର୍ଡ଼ ଇଲେକ୍ଟ୍ରନ୍। ତ ଆମେ କେବଳ ଅନ୍ପେୟାର୍ ବାଲାଙ୍କ ପାଇଁ ଚେକ୍ କରିବା, ମାନେ ଲାଷ୍ଟକୁ ଯେଉଁତକ ଫିଲ୍ଅପ୍ ହେଉଛନ୍ତି ସେଇତକ ହିଁ ଚେକ୍ କରିବା। ତ ଦେଖ ଏଠି 4s ୟା ପାଇଁ ବକ୍ସ କାଟିଦିଅ, 4s1 ଏମିତି କରିଦେଲ, 3d କେତେଟା ଥିବ, 5ଟା, 1 2 3 4 5, ଏଠି ଗୋଟେ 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 ଗୋଟେ, ଏଇଟା ହେଇଗଲା 3d ହେଇଗଲା। ଆଚ୍ଛା, ଏତିକି ପରେ ତମ କାମ ହେଲା ନମ୍ବର ଅଫ୍ ଅନ୍ପେୟାର୍ଡ଼ ଇଲେକ୍ଟ୍ରନ୍ କାଢ଼ିଦେବ, କେତେ, 1, ଏଇଟା ବି ଅନ୍ପେୟାର୍ଡ଼, 2 3 4 5 6, କେତେଟା ଅଛି, 6ଟା।
तो बर्तमान एथेर छटा हेले एन इजिकल टू केते लिखि देली 6। बर्तमान मु काम कोन या को केवल ये कर दवा कथा जो तमर फॉर्मूला रे पके दबो मु एबे कहिथिली केते म्यू एस और म्यू मैग्नेटिक मोमेंट इज इक्वल टू एन इनटू एही एन इनटू एन प्लस टू रो रूट ओवर बी एम। ओके तो जितने एन इनटू एन प्लस टू रो रूट ओवर बी एम कहली देख केते पकोची एन जगह रे केते पकेबो 6 इनटू 6 प्लस टू रो रूट ओवर बी एम तो एटा हे जाउची देख 6 इनटू 8 रो रूट ओवर बी एम हवा ठीक अच्छे देख आहरी कह दउछ एटा हे जाउचे रूट ओवर ऑफ 48 बी एम। तो ई रूट 48 टा को केमती कैलकुलेशन करिवो ठीके ठीक रे सुनो एटा ट्रिक टा एबे दीदीटा ट्रिक कहबी इजी ट्रिक जहा को जोटा पसंद सेटा अनुसार करिवो ठीक अच्छे। अच्छा देख मु एबे जो ट्रिक टा कहछि सेथरे तमे कन्फर्म कर परिवो तमे एटा ठीक करिछो ना नै ठीक अच्छे। देख एटा कोन कहली 48 अछि सब बेले इठी जो नंबर आसीबो ता पर नंबर टा को देखिबो ता पर नंबर टा के 49 ता रूट ओवर नै जीवो देखिबो केते होछि 7 रो स्क्वायर टा केते 49 हन नै जदि देखिलो एटा गोटे यार रूट ओवर जो पर नंबर टा नै छ ता रूट ओवर टा जदि गोटे एग्जैक्ट स्क्वायर आछि माने फ्रैक्शन नै 7.1 7.3 ए भले नै हला एटा जदि होल नंबर आछि ताहले तमे ता पूर्व नंबर टा नै छ ता माने तमे ठीक करि छ हला जदि तमर एन आसे जने धर एठी एन प्लस वन पकई दे छी बावला है कि कोन पकई छी एन प्लस वन ताहले देखियो कि देखियो कोटा केमती बाहर छी एन प्लस वन नेले एन इंटू एन प्लस वन सपोज जने पकई दे छी हला एपटे बी एम अछि पकेले केते हबो 6 इंटू 6 प्लस वन जे केते 7 हला 6 प्लस वन जे केते 7 मु डायरेक्ट कर देली हां तो एटा केते हे जीवो 42। देख 42 रो पर नंबर टा केते रूट ओवर ऑफ 43 कोन गोटे एग्जैक्ट स्क्वायर होची केबे भी हबनी जदि जानिबे जे ता पर नंबर टा नेले एग्जैक्ट स्क्वायर हो नाही ताहले तमे भूल करिचो हला जदि देखिला ता पर नंबर टा होची एग्जैक्ट स्क्वायर ताहले एग्जैक्ट स्क्वायर ताहले तमे ठीक करिचो हला ठीक अछि। अच्छा या भैल्यू ताहले केमते लिखिव ना देख जोटा नहीं लापर नंबर के 49 ता स्क्वायर रूटा के 7 यहाँ के 6 मु काढ़ुची क्या 6 नट 7 तो कौन कर 7 रु टे कम या पर नंबरटा के 49 तार रूट ओवर के 7 से टे कम केम ना पॉइंट वन वन कम पॉइंट वन कम है 7 रु पॉइंट वन कमीगले के 6.9 ला बोर मैग्नेटन हम आ गोटे एग्जांपल नहीं जाओ एतिक हला मैग्नेटिक स्पिन मैग्नेटिक मोमेंटा हला आ गोटे एग्जांपल नहीं जाओ हम सपोज कोटा नवा नहीं जाओ मैंगानीज नहीं जाओ हला मैंगानीज केते 25 मैंगानीज 25 केते हे जीवो 1s2 2s2 जे कोनसी एलिमेंट नै परिवो 2s2 2p6 3s2 3p6 4s2 3d5 देखो छ इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फिगरेशन रे केते पावर तो तमे केवल एतिक देखिले हे जीवो 4s रे केतेटा अछि 2टा 3d रे केतेटा अछि 1 2 3 4 5 पांचटा हो गला परे 1 2 3 4 5 हला तो देख नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन एन इज इक्वल टू एठी केते हबो एटा नुह 1 2 3 4 5 ए पांचटा पांचटा हो गला केते एन इज इक्वल टू 5 बर्तमान देख मु तार म्यू एस कैलकुलेशन करिबा आमे हला देख फॉर्मूला कौन एन इंटू एन प्लस टू तो 5 × 5 + 2 डायरेक्ट पकेली रूट ओवर ऑफ बी एम आउ रही कौटी हाथ गोड़ है तो यहाँ के 5 × 7 रूट ओवर हो ना नहीं तो देख यहाँ के 35 रूट ओवर
देखिल या पर नंबर टा के 36 रूट ओवर के 6 पूरा छिड़ी जा माने एग्जाक्ट स्क्वायर अच्छे ताहले तुम्हें कौन कर ठीक कर भाल्यू के लिख ना 6 रु टे कम के 5.9 BM है एबे कर पार सब मुझे एलिमेंट लिखुनि खाली डायरेक्ट एन भैल्यू लिखुची शिखोच सपोज एन नंबर ऑफ अन पेयर्ड इलेक्ट्रॉन 4 अच्छे कौन करदब म्यू एस इज इक्वाल टू 4 × 4+2 जे के 6 रूट ओवर बी एम तो यहाँ के रूट ओवर 24 BM 24 पर संख्याटा के 25 25 रूट ओवर के 5 रु टे कम मान के 4.9 BM होची ला इजी कैलकुलेशन मैग्नेटिक मोमेंट रो कैलकुलेशन इजी देख एटा तो इथरे चेकिंग भी हो जाए ठीक अच्छे ना ना जन कह मु चेकिंग फेकिंग रे पसिबिनि हला ता पई ट्रिक कह दउछ सेकंड ट्रिक हला ट्रिक 1 पळैला जे केमती चेक करिवो केमती ठीक अच्छे ना नाही भूल अच्छे ना नाही जान परिवो एबे आसीबा को ठीक ट्रिक 2 को ट्रिक 2 टा आहुरी सहज सपोज तुम पाखरे एन इज इक्वल टू अच्छे 7 है नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन के 7 तुम पचार मैग्नेटिक मोमेंट है स्पिन मैग्नेटिक मोमेंट आखि बंद करके जी लिखाही से पॉइंट लाइन लिखिदेव पॉइंट लाइन लिखिक यूनिट लिखिदेव बी एम एति आंसर है आंसर सपोज एन इज इक्वल टू 5 अच्छे केते लिखी म्यू एस इज इक्वल टू 5.9 हो जी ठीक अच्छे एन इज इक्वल टू 2 अच्छे म्यू एस इज इक्वल टू 2.9 BM सब यूनिट लिख यूनिट न लिखले मार्क कटिजा आहुरी सहज ट्रिक जदि खोजुच ताले पाठ छाड़ी दियो आ पाठ पढ़िया दरकार ना ठीक अच्छे अच्छा सब जिनस बुझेगला देख केवल गोटे मात्र एथरे एक्सेप्शन अच्छे भैल्यू गोटे टिके खाली कम आसे सेटा केत बळे जेतबळे नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन इज इक्वल टू 1 हे जीवो 1 रे कोनटा ट्रबल हुए मु कहूछि हला 1 रे भी सब जिनस ठीक अछि तमे जने जदि कहबो 1 रे 1.9 हे जीवो पाखा पाखी से ठीक भी अछि केही भूल कहि परिबेनि किंतु टिके भैल्यूटा आउ टिके कम आसे काहे कि ना एन इज इक्वल टू 1 हेले तुम पूरा फर्मूल पकई पकई चल म्यू एस टा के 1 × 1+2 मान के 3 रूट ओवर 3 है यहाँ रूट 3 आसीज फर्मूल पकेले के रूट 3 BM रूट 3 वैल्यूटा 1.9 हुए यहाँ छोटिया नंबरटा तो ता रूट ओवरटा 1.9 रु आउ टिके कम आसे 1.73 देखो ना यहाँ भी पखापाखी ना कि केवल ये 1.73 आउ सबुरी केवल एमती 0.9 लगे काम शेष है ये हूँ तुमर मैग्नेटिक मोमेंट कैलकुलेशन रा पाठ निर्भुल भाव एररलेस भाव समस्ते जितेबले इच्छा करना हाँ ना हम ना ना कह जदि भल लगे ट्रिक दीटा मत कह हाँ सर आम एथर कन्फिडेन्टली करके थैंक यू।